इस वीडियो में हम लोग वावेल साउंड ऑफ ओ पढ़ेंगे। ओ से हमारा हिंदी में किस किस चीज़ की आवाज़ निकलती है देखते हैं, पढ़ते हैं। ओ से हमारा हिंदी में बड़ा आ की आवाज़ निकलती है, छोटा ऊ की आवाज़ बनती है, ओ की आवाज़ बनती है, आऊ की आवाज़ बनती है, आए की आवाज़ बनती है। चलो पढ़ते हैं। DOG डॉग, डॉग माने कुत्ता। CLOCK क्लॉक, क्लॉक माने घड़ी। GOAT गोट, गोट माने बकरी। HORSE हॉर्स, हॉर्स माने घोड़ा। BOOK बुक, बुक माने किताब। BOAT बोट, बोट माने नाव। इसमें जो ओ है लाल कलर का, इसी से हमारा ओ की आवाज़ आ रही है। सभी में ओ की आवाज़ आ रही है पढ़ने में। फोनिक ड्रिल पढ़ते हैं। LOG लॉग, HOG हॉग, LORD लॉर्ड, COOK कुक, HOOK हुक, LOOK लुक, BOAT बोट, ROAD रोड, ROPE रोप, NO नो, SO सो, LOW लो। लुक में देखते हैं, लुक में ऊ की आवाज़ बन रही है। कुक में ऊ की आवाज़ बन रही है डबल ओ से। वावेल साउंड ऑफ ओ से आ की आवाज़, ऊ की आवाज़, ओ की आवाज़, आऊ, आए। ओ से आऊ, आए, ऊ की भी हिंदी में आवाज़ बनती है। चलो पढ़ते हैं। BOY बॉय, बॉय मीन्स लड़का। TOY टॉय, टॉय मीन्स खिलौना। COW काऊ, काऊ मीन्स गाय। SHOE शू, शू मीन्स जूता। MOON मून, मून मीन्स चांद। TWO टू, टू मीन्स दो। MOON मून, मून में ऊ की आवाज़ बन रही है। टॉय में आय की आवाज़ बन रही है, आय। शू में बड़ा ऊ की आवाज़ बन रही है, शू पढ़ने में। फोनिक ड्रिल पढ़ते हैं। NOW नाऊ, HOW हाउ, COW काऊ, BOY बॉय, TOY टॉय, JOY जॉय, YOU यू, TOO टू, DO डू, DOWN डाउन, TOWN टाउन, OWL आउल। TOO में ऊ की आवाज़ बन रही है डबल ओ से। HOW हाउ में ऊ की आवाज़ बन रही है। काऊ में COW काऊ में ऊ की आवाज़ बन रही है, आऊ की। काऊ में आऊ की आवाज़ बन रही है। हाउ, हाउ में आऊ की आवाज़ बन रही है। नाऊ में आऊ की आवाज़ बन रही है। ये देखिए आऊ है मेरा। डाउन, डाउन में आऊ की आवाज़ बन रही है। आउल, आउल में आऊ की आवाज़ बन रही है। डाउन, डाउन में आऊ की आवाज़ बन रही है। बॉय, टॉय में आय की आवाज़ बन रही है। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यू की आवाज़, यू की साउंड देखेंगे। यू से हमारा किस किस की आवाज़ हिंदी में बनती है। इस वीडियो में बस इतना ही। शुक्रिया, थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए।